आज मेरे पास एक ड्यूल हॉर्न का ऑप्शन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो एक इम्पैक्ट होना था, वो एक बार मैंने अपनी बाइक में इंस्टॉल किया था। तो इसे सेम अगर आपकी बाइक में और कार में ये विंस्टोन टाइप का आता है, रूट्स का है, एक टाइप है टाइप का, तो वो आप इंस्टॉल करना चाहते हो तो ये प्रोडक्ट अच्छी खासी है। लोकल मार्केट लाए, ऑनलाइन नहीं है, ऑनलाइन अवेलेबल है। लेकिन ये प्राइस देख रहे हो ना, 875 है, लेकिन ये 550 रुपये कॉस्ट की है। एक बाइक की दुकान से लाया उसके पास के, लेकिन ये कार में कंफर्टेबल देखो यार, कार और ये रहा। तो आपको एक चीज़ मैं भी दिखाऊंगा, अपने थार में सेम मॉडल लगा हुआ है, रूट्स के नंबर है जो देखोगे लास्ट के सेम है। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है, बस पानी जाता है थोड़ी देर बंद होता है फिर चालू जाता है। ठीक है, तो इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको रिले चाहिए होता है। लेकिन पहले आपको मैं प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ। इंस्टॉलेशन मैंने ऑलरेडी मतलब किए हुए कार के भी और बाइक पे भी, लिंक दे दूँगा, देख लेना। हम प्रोडक्ट की बात करें, अभी मैं इसकी आवाज़ आपको सुना दूँगा। आपको अगर लगता है वर्थ तो आप ला के अपने इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है, वायरिंग भी यहाँ समझाइए। देखो एक्चुअल में ये डायरेक्ट आप नहीं लगा सकते, इसके लिए रिले की वायरिंग करनी पड़ती है। देखो कैमरा फोकस करें, तेरा 4 पिन का रिले। ठीक है, एक बैटरी से फ्यूज के साथ लेना है। मैं आपको फ्यूज वाला भी मैंने डायरेक्ट ऐड किया था, आप फ्यूज ऐड कर सकते हो इसके अंदर वायरिंग में। तो ये हो गया। ठीक है, तो ये इसकी वायरिंग है। प्रोडक्ट दिखती कैसे वो दिखाऊँ। ये रहा ऑन, ये लो है, मतलब लो टाइप का, एक हाई होता है एक लो होता है, 2 हॉर्न जब लगाते हैं तब। और वो डिसेंट है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं कि सबका सामने का कान हो जाए फिर आपको गाली देता फिर। देखो ये प्रोडक्ट, अभी मैं इसको आपको आवाज़ दिखा देता हूँ, यही लगाऊंगा। ये रिले सब लगा हुआ है और इसमें लगा के आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। तो फिटिंग हो गया, अब इसको लगाएंगे अपने स्टैंड पे। मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ बजा के। ये मैंने मोबाइल लिया स्टैंड पे और डिसेंट दूरी पे थोड़ा इसके, अब बजाते इसका हॉर्न। ये इसका आवाज़ है, डिसेंट है, बहुत लो भी नहीं है। क्योंकि कई बार क्या तो हमारी कार में एक सिंगल होना था, टॉक बज के बजता है, या बाइक में भी है, तो लोग सुनते ही नहीं है। तो इसके लिए अगर अपग्रेड करना चाहो तो ये वाला प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है। यही सेम चीज़ मेरे पास देखो ये रही, मैं बहुत दिन से इस्तेमाल कर रहा हूँ। ठीक है, अभी नया प्लान किया, कोई बाइक या कार में इंस्टॉल करने वाला। अगर आपको देखना है तो बने रहना चैनल पर, मैं वीडियो शेयर करूँगा। ठीक है, एक छोटा सा वीडियो था आपके साथ शेयर किया, पसंद आया तो लाइक और शेयर करो। आप मेरे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अपने एक वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।